हेलो फ्रेंड देखो मो ओडिशा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन ऑफिशियल वेबसाइट रे अच्छी आपनकर आज हूँ 22 मे 2024 आपनकर बहुत बड़ गुरुत्वपूर्ण नोटिस ये ऑफिशियल वेबसाइट रे आसी चलन देखा से गुरुत्वपूर्ण नोटिस विषय फुल डिटेल्स वीडियो माध्यम से पर्यंत वीडियो को स्किप न कर शेष पर्यंत देखो। ये आप देखिपे लिखाई 22 मे 2024 आपंकर आसी लिखाई नोटिस रिगार्डिंग कंडक्ट ऑफ प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन फॉर रिक्वायरमेंट टू द पोस्ट ऑफ असिस्टेंट ट्रेनिंग ऑफिसर 2024 आपंकर जो एटीओ बाहर था एटीओ असिस्टेंट ट्रेनिंग ऑफिसर तार आपंकर प्रिलिमिनरी एग्जाम कंडक्ट हो नोटिफिकेशन आसी आप देखिपे राइट साइड रे राइट कॉर्नर आपंकर लिखाई व्यू पीडीएफ तार डाउनलोड करके आप फुल डिटेल्स जानीपर जदि आप डायरेक्ट डाउनलोड करें डिस्क्रिप्शन रे टेलीग्राम लिंक अच्छी से टेलीग्राम लिंक आप जॉइन कर पीडीएफ पाइपर। तापर द्वितीय आपंकर ये लिखाई से 22 मे 2024 आसी आपंकर ये लिखाई नोटिस रिगार्डिंग कंडक्ट ऑफ प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन फॉर रिक्वायरमेंट ऑफ ट्रैफिक कॉन्स्टेबल जो बाहर था आपंकर सेटा नोटिफिकेशन आसी आपंकर एग्जाम कंडक्ट हो बोली से रिगार्डिंग नोटिफिकेशन आसे तार प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन हम बोली ये गला आपंकर ट्रैफिक कॉन्स्टेबल एग्जाम बहुत शीघ्र होपंकर ये नोटिफिकेशन रे लिखाई तापर थर्ड रे आपंकर ये लिखाई नोटिस रिगार्डिंग कंडक्ट ऑफ स्टेनोग्राफी टेस्ट एंड टाइपिंग टेस्ट फॉर कंबाइन रिक्वायरमेंट एग्जामिनेशन फॉर जूनियर स्टेनोग्राफर जूनियर ग्रेड टाइपिस्ट जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट ये जो आपंकर एग्जाम होता तार ये आपंकर लिखाई स्टेनोग्राफी टेस्ट एंड टाइपिंग टेस्ट बोली ये आपण गोटे नोटिफिकेशन आसी आपण ऑफिशियल वेबसाइट को जाइए ओडिशा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन ऑफिशियल वेबसाइट को जाइए आप फुल डिटेल्स जानीपर ये आप देखिपे राइट कॉर्नर में आपंकर लिखाई व्यू पीडीएफ तापर आप क्लिक करके फुल डिटेल्स जानीपर। तापर नेक्स्ट आपंकर ये लिखाई 22 मे 2024 आसी रिक्रुटमेंट कैलेंडर फॉर द मंथ ऑफ जून 2024 आपंकर जून मासर जिते सब एग्जाम होगा जाऊँगी तार कैलेंडर ये प्रोवाइड करा से विषय फुल डिटेल्स आप जानीपर से पीडीएफ को डाउनलोड करके ये आप देखिपे राइट कॉर्नर गोटे लिखाई व्यू पीडीएफ तापर आप क्लिक करके से पीडीएफ ऑफिशियल पीडीएफ को डाउनलोड करके फुल डिटेल्स जानीपर। यह आपंप गोटे गुरुत्वपूर्ण इनफॉरमेशन नोटिफिकेशन आसी जदि भिडियोटी भल लगी डेफिनेटली लाइक करूँ आदि आम चैनल को नुआ विजिट कर डेफिनेटली सब्सक्राइब करूँ आउ निज फ्रेंड्स पाक शेयर करूँ आदि आम टेलीग्राम चैनल को जॉइन करना डिस्क्रिप्शन में लिंक अच्छी टेलीग्राम चैनल योर फ्यूचर ताकू डेफिनेटली जॉइन करूँ ताहले आपण जेकोसी जॉब रिलेटेड पीडीएफ ऑफिशियल नोटिफिकेशन पाइपर। भिडियोटी देखि धन्यवाद।